भारत के अंदर आतंकवादी घटना जो पहलगांव में 22 अप्रैल को घटित हुई, जिसमें 26 मासूम लोगों की जिंदगी चले गई और शायद दुनिया के इतिहास में ये पहली बार ऐसा हुआ कि जब धर्म पूछ करके परिवार के सामने पुरुषों को चुन चुन करके गोली मारी गई। पूरे देश भर में इस बात को लेकर के रोष था, आक्रोश था। भारत इस घटना का मुंह तोड़ जवाब देगा और जो फैसले हैं उसमें मैं जाना नहीं चाह रहा हूं, डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं। पूरा देश उन सारी चीजों को जानता है। आप सब जानते हैं कि जो लोग इस घटना में शामिल थे और साजिश में शामिल थे, उनको सजा मिलेगी और सजा ऐसी मिलेगी जिसकी उन्हें कल्पना भी नहीं की होगी। और आखिरकार पूरे देश भर में इस सारी घटना को लेकर के जो एक माहौल था कि पाकिस्तान के खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, वो कार्रवाई 6 मई को रात के 1:20 पर ऑपरेशन सिंदूर की शुरुआत हुई। और ऑपरेशन सिंदूर की शुरुआत के साथ उन 9 ठिकानों पर हमला किया। भारत की सीमा के अंदर रह करके भारत ने प्रहार किया, वायुसेना ने प्रहार किया, देश की सेना ने प्रहार किया और 9 ठिकानों को तबाह किया।